हेलो भाई लोग, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। आपका भाई फिर से आ गया एक नई वीडियो के साथ। कीबोर्ड लेकर आया आज मेरे पास चला हुआ कीबोर्ड, और आपको सारे कीबोर्ड के रिलेटेड वीडियो देने वाला हूं। एक प्यार सा लाइक कर दीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर आने वाले वीडियो आप तक पहुंचते रहे। चलिए हम अपना कीबोर्ड दिखाते हैं। एक ये रहा मेरा कीबोर्ड, जैसा कि मेरा पार्सल आज ही आ चुका है। आपको सारा वीडियो रिलेटेड देने वाला हूं। आप सब ऐसा ही लाइन पे बने रहिए। ये रहा गाइस मेरा रिजल्ट। ये मैंने कीबोर्ड मंगाया था। आपको इसके बात करें इसकी प्राइस, इसके प्राइस मैंने 254 रुपये का ऑफर में मंगाया था, ताकि इसका कम से कम 450% का पेमेंट था। इसका ऑफर में मिला 254 रुपये में। अगर आप लोग चाहे तो मेरा लिंक में जाकर आप ले सकते हैं इसको। तो गाइस कैसा लगा मेरा प्रोडक्ट? आपको अच्छा लगा? वीडियो आपको पोस्ट करें। एक वीडियो जय हिंद जय भारत।